सर्दियों में अक्सर हो जाती है खांसी। अपनाएं ये उपाय। बदलते मौसम में खांसी, जुकाम, बुखार जैसी बीमारियां होना बहुत ही आम बात है। इस प्रॉब्लम से छुटकारा पाने के लिए हमें दवाइयों का सेवन करना पड़ता है, जो कि बहुत जल्द असर नहीं करती। आज हम आपको बताएंगे कुछ घरेलू नुस्खे, जिससे आप खांसी से भूतल जल्द छुटकारा पा सकते हैं। पहला, जलेबी। 100 ग्राम जलेबी को 400 मिलीलीटर दूध में मिलाकर खाने से खांसी में बहुत जल्द आराम मिलता है। दूसरा, पीपल के पत्ते। दूध में 5 पीपल के पत्ते डालकर गर्म करके इसमें चीनी मिलाकर हर रोज सुबह शाम इसका सेवन करने से खांसी ठीक हो जाती है। तीसरा, पान के पत्ते। सूखी खांसी में पान के सादे पत्ते में 1 ग्राम अजवाइन रखकर चबा चबाकर रस निगलने से सूखी खांसी मिटती है। धन्यवाद। अगर आपको यह नुस्खे अच्छे लगे तो इसे लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।